अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं अलीम खान तुहाडी खिदमत च हाज़र हाँ। अज असां पर जलाल बन्नी आए हुए हाँ। चौधरी परवेज़ साहब ने डेरे पर इत्थै जनाब मंझियां गईयां तो बड़ियां टापनियां रखियां जनाब। ये साढ़े नाल इन्हां ने बंदे भी मौजूद न, शाहिद साहब न, उस्मान साहब न, तो ये जनाब काली साहब। असां अज तुसां की मंझां ते गईयां दस्सने जनाब लिए ये बड़ियां टापनियां जी। ये जनाब मंझां जी, ये जनाब काली साहब खिदमत करने पे इन्हां जी, देखभाल करने पे इन्हां जी। हाँ जी काली साहब, क्या हाल है? ठीक हो? ओ जनाब ये गईयां केड़ी केड़ी नस्ल नहीं जी? ऑस्ट्रेलियन नस्ल है, माशाल्लाह जी, बढ़िया बेहतरीन सोहनियां। अच्छा इन्हें क्या बाने हो जी? अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक ठीक। तो इन्हां ना दुध कितना जी? अच्छा 18-19-20 किलो तकरीबन है जी। माशाल्लाह जी माशाल्लाह, ये तो बहुत नस्ली गईयां जी फिर। अच्छा अच्छा वाह जी वाह, दांत खोलो जरा, फेरो टोरो ना। वाह जी वाह, ये दांद है जी, बड़ा नस्ली आने दांद है जी। भाई परवेज़ साहब इंग्लैंडू फोन किया सी, आने सन दांदा ने फिल्म जरा वल करी बनाया है। तो माशाल्लाह जी सोहना दांद है जी। सोहना जी। बड़ी बड़ी नस्ली गईयां जी इन्हों को जी। ये जनाब पखे भी लगे हुए इन्हों वास्ते, बड़ा इंतज़ाम है जी। ये जो परवेज़ साहब ना डेरा जी, आपो इंग्लैंड ना जी, इत्था इन्हां मुलाजम रखे हुए। तो बड़ा सोहना माहौल है जी। ये अखम साहब साढ़े नाल मौजूद जी, मंजी की पानी पिलाने पे वे।
साढ़े को शायद साहब मौजूद हैं जी। ये एक जदीद तरीका कार है जी, गईयां दा मंझा चोने का तरीका जी। मशीन है जी, एक ऑटोमैटिक मशीन है। ये मशीन थणा नाल लाने का जनाब, मशीन दुध फिर जनाब अली चोनी है। ये जदीद दौर है जी। पहले दौर में हत्थां नाल दुध चोने होने सन, अजकल जदीद दौर आई गया जनाब। ये जदीद टेक्नोलॉजी है जी, चक्की सकने हो जी। साढ़े को उस्मान साहब भी मौजूद हैं जी डेरे पर। ये जनाब एक गां चोन गई है जी, फटोफट ही चोन गई है। ये हुण मशीन लाने पे वे। बड़ा आसान तरीका है जी। ये जनाब शायद साहब दुई गां चोन लगे न हुण। ये जदीद दौर नहीं, जदीद दरियाफत है जी। मशीन दुध चोने वाली, ये तुम तक्की सकने हो जी हूँ किस तरह लाने। मशीन ऑन हो गई है जी, वो मशीन लान लगे कहीं ने खाना ना लो, मशीन लान लगे जी। जनाब चोन शुरू हो गया जी, दूध आ गया जी।
सरफराज और काली साहब जनाब गां चोने पे वे, ये हत्थां नाल चोने पे वे। अगर तुसीं चोने का तरीका असें लिया मशीनां नाल, हुण हत्थां नाल। मैं आवाम की ये भी थोड़ा जा दसी छोड़ा। काली साहब बड़े पुराने इत्थै मुलाजम ने इन्हां कोल जी।